गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर न्यू वर्कशॉप। ये हमारी नई वर्कशॉप है और दुबई से आने के बाद में फर्स्ट कार है जिस पर हम काम कर रहे हैं। तो ये हमारे रमेश भाई की कार है, फोर्ड एक्सप्लोरर 2016 मॉडल है। एक्चुअली ये यूट्यूब से ही हमको देखकर इन्होंने रब्ता किया, हमारे पास आए। तो इसमें कुछ फॉल्ट हैं, जैसे गाड़ी हम ड्राइव करते हैं तो जैसे 80 to 100 या शिफ्ट करती है गाड़ी स्पीड, तो एक फॉल्ट जनरेट होता है P0305। और जो चेक इंजन की माल फंक्शन लाइट है वो इस तरह से बिलिंग करना शुरू करती है। और कुछ साउंड वगैरह आ रही है टर्निंग पर लेफ्ट राइट में, और वाइब्रेशन है गाड़ी के अंदर जो कि ये देखो इसके इंजन माउंट ख़राब है बिल्कुल। इसकी रबड़ जो है नीचे मिली पड़ी है जिसकी वजह से वाइब्रेशन आ रहा है गाड़ी के अंदर। और मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि लेफ़्ट राइट टर्न करने पर जो है बहुत बड़ी साउंड आ रही है। जैसे हम लेफ़्ट राइट को टर्न करते हैं तो एक साउंड आती है, देखो। शॉक अब्जर्व की और बैलेंस रॉड के बुशेस वगैरह की प्रॉब्लम है तो उसको भी फिक्स करते हैं। हमने इसको कल रीसेट किया था, तो अभी जो है कोई चेक इंजन की लाइट नहीं, चेक इंजन की लाइट जो है ब्लिंक कर रही है। ये इसका जो है वो कोड है जो जनरेट हो रहा है इसमें, ये आप देख सकते हैं। एक ये आ रहा है और एक फिर उसके बाद ये आ रहा है कैटलिस्ट सिस्टम एफिशिएंसी का P0430। तो इसको फिक्स करते हैं। होता है भाई डिफरेंस नए माउंटिंग में और ख़राब पुराने माउंटिंग में। ये देखो इंजन का माउंट, ये देखो कितना मिला हुआ है, और ये धीरे धीरे इसने रबर को भी तोड़ दिया, बिल्कुल ख़राब कर दिया। और ये है हमारा नया माउंट, ये देखो इसमें कितना गैप है। तो गाड़ी में वाइब्रेशन आ रहा है या कोई प्रॉब्लम है तो ये माउंट की वजह होती है। देखो ये पूरा एक जो है फिंगर इसके अंदर जा रहा है, इतना गैप है। और ये देखो ये बिल्कुल मिला पड़ा है। बाहर से आपको देखने में सही लगेगा, सब कुछ ठीक लगेगा, लेकिन असल प्रॉब्लम जो है ये होती है, ठीक है। तो इंजन माउंट ख़राब हो गया है इसका, ये रिप्लेस कर रहा है न्यू इंजन माउंट के साथ में। ये फोर्ड एक्सप्लोरर 2017 मॉडल। ये हमारी नई वर्कशॉप है, आप यहाँ पर विज़िट करें। कोई भी प्रॉब्लम है आपकी गाड़ी में, अमेरिकी हो जापानी हो, A to Z। तो ये एक्सप्लोरर रेडी कर दिए भाई। इसमें ये सामान हमने चेंज किया है। ये दोनों शॉक अब्जर्वर के माउंट जो हैं फ्रंट के, ये दोनों बिल्कुल ख़राब हो गए थे। ये देखो कितनी ज़्यादा पिले हो गई थी इसके अंदर, और ये बहुत आवाज़ कर रहा था, ठीक है, इसकी साउंड आ रही थी। और ये स्पार्क प्लग बिल्कुल ख़राब हो चुके थे, ऑलमोस्ट 1 लाख किलोमीटर चल गए थे। और ये बुश चेंज किए बैलेंस रॉड के, प्लस में ये जो है ये भी चेंज किया है हमने, ये ख़राब था इसका माउंट इंजन का। तो सारी चीज़ें चेंज कर दी, अभी गाड़ी फाइनल है।